दोस्तों ये है बुलेट स्टैंडर्ड 350। दोस्तों आप देख रहे हैं कि बाइक बिल्कुल नई जैसी है, बिल्कुल ओके कंडीशन में है। लेकिन दोस्तों जिनकी ये बाइक है उनका ये कहना है कि उन्हें इस बाइक को चलाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है। दोस्तों इस बाइक को मैंने भी चलाया है, वाकई में इसमें चलाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है। दोस्तों इसके अंदर दो प्रॉब्लम है। दोस्तों ऐसी क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इसे चलाने में मज़ा नहीं आ रहा है। दोस्तों पहली प्रॉब्लम है, जब बाइक चलाते हैं छोटा सा भी गड्ढा आता है या ब्रेकर आता है, तो दोस्तों जैसी ब्रेकर या गड्ढे को बाइक क्रॉस करती है तो इसमें कट कट की आवाज़ आती है। ठीक है दोस्तों। और दूसरी प्रॉब्लम है, बाइक को चलाते वक्त इसका हैंडल बहुत भारी लगता है। हम अगर इसको लेफ़्ट में मोड़ेंगे तो ऐसा लगता है कि लेफ़्ट में ये खिंचाव मान रही है। दोस्तों राइट में मोड़ेंगे तो राइट में भी ऐसा लगता है कि राइट साइड में खिंचाव मान रही है। दोस्तों हैंडल बहुत भारी लगता है, इसकी वजह से इस बाइक का बैलेंस सही नहीं है, डिसबैलेंस होकर चल रही है। दोस्तों ऐसी इसमें क्या प्रॉब्लम है, अगर आपकी बाइक में भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखें। आपकी बाइक 350 सीसी हो या 500 सीसी हो, कोई सा भी मॉडल हो, इलेक्ट्रा क्लासिक स्टैंडर्ड। दोस्तों अगर आपकी बाइक में ये प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ सके और आपकी बाइक की वो प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें ऐसी क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों जो इस बाइक में प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हैंडल बहुत भारी लगता था और आगे से कट कट आवाज़ आती थी, दोस्तों उसके लिए इसका आगे का पूरा हिस्सा खोलना पड़ा है। और आप देख रहे हो दोस्तों, ये इसका बैरिंग है ऊपर का। अभी मैं इसको हटा देता हूँ। दोस्तों ये इसकी ऊपर की कटोरी है, इसमें जंग लगा हुआ है और इसमें निशान लगे हुए हैं दोस्तों, जिसकी वजह से इसका ऊपर का बैरिंग सही से चल नहीं पाता और हैंडल में भारीपन लगता है। दोस्तों इसमें टोटल 4 कटोरियाँ होती हैं, एक ये ऊपर है और एक इसका जो आगे का मत्था है जिसमें हेडलाइट लगती है, एक इसमें लगी हुई है। दोस्तों ये कटोरी भी इसकी जंग खा चुकी है और कट चुकी है। ठीक है दोस्तों। और तीसरी मैं आपको दिखाता हूँ, जो इसकी हैंडल टी होती है जिसमें शॉकर लगते हैं, ये अभी ये नीचे वाला बैरिंग है, इसको मैं निकाल देता हूँ। और दोस्तों ये बैरिंग आप देख सकते हो, इसकी भी गोलियों में निशान आ चुके हैं। दोस्तों ये इसकी नीचे वाली कटोरी है, इस पे हल्के हल्के निशान आए हुए हैं जो गोलियों को चलने में दिक्कत करते हैं। और दोस्तों चौथी कटोरी ये है जो हैंडल के नीचे हिस्से में लगती है जहाँ पे लॉक लगता है, इसमें भी जंग लगा हुआ है, इसकी ग्रीस सूख चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो इसकी ये चारों कटोरियाँ ख़राब हो चुकी हैं और इसकी गोलियां ख़राब हो चुकी है। आप देख रहे हो इसका सारा सामान खुला हुआ रखा हुआ है दोस्तों। और अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसका पूरा कॉन्सेप्ट मैंने बाहर निकाल लिया है, उसकी वीडियो मैंने कट कर दिया है। दोस्तों आप ये देख रहे हो, ये इसकी गोलियां हैं और ये इसकी पूरा कॉन्सेप्ट है। ये चारों कटोरियाँ, ये छोटे वाली हैं और ये बड़े वाली है नीचे वाली, और ये इसके प्लास्टिक के कवर है दो, जो धूल मिट्टी को लगने से रोकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा इसका कॉन्सेप्ट है। अभी मैं आपको नए वाला कॉन्सेप्ट दिखाता हूँ कि नए वाले कॉन्सेप्ट में क्या क्या सामान आता है। तो दोस्तों ये मेरे पास एक मैंने नया कॉन्सेप्ट लेके आया हूँ, ये पूरा जेन्युइन कॉन्सेप्ट है रॉयल एनफील्ड का। और अभी इसको मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये दोस्तों ये पूरा सामान बाहर आ चुका है। ये गोलियाँ हैं, इसकी जेन्युइन गोलियाँ हैं। और ये इसका पूरा कॉन्सेप्ट है, ये 4 कटोरियाँ हैं। इसमें दोस्तों 2 छोटी होती हैं, 2 बड़ी होती हैं। और ये इसके प्लास्टिक के कवर हैं जो धूल मिट्टी को लगने से रोकते हैं। गोलियों में जो ग्रीस होती है उसमें धूल मिट्टी ना लगे, पानी ना जाए, नहीं तो वो जल्दी ख़राब हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो जब भी आपकी बाइक में इस तरह की आवाज़ आए, आगे से कट कट की आवाज़ आए या फिर हैंडल में भारीपन महसूस हो, खिंचाव महसूस हो, तो दोस्तों आप कितना भी हैंडल टाइट करा लो, कुछ भी करा लो, ये प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होगी। उसके लिए आपको कॉन्सेप्ट चेंज कराना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो अपनी बाइक का ये प्रॉब्लम आने पर पूरा कॉन्सेप्ट चेंज करा दें, आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।